आप लोगों को तो खुद को पता ही है कि मेरी दोनों गाड़ियां जो एलपीजी पे है, तो आप लोगों को आज बताना है कि कौन सी गाड़ी एलपीजी की फिटिंग सही है। ठीक है, तो मैं सबसे पहले हमारी सिल्वर कलर वाली गाड़ी को स्टार्ट कर लेता हूँ और इसका आप साउंड सुनना। ठीक है, ये देखो मैंने स्टार्ट कर लिया दोस्तों, और अब मैं आपको इसके सुनाता हूँ साउंड। देखो ये देखो आप इसकी ये कैसे है जो साउंड कर रही है दोस्तों। और अब मैं आपको बता देता हूँ इस व्हाइट वाली गाड़ी का साउंड। ठीक है, तो आप लोग मुझे कमेंट करके बताना कि कौन सी गाड़ी का जो साउंड है जो अच्छा है। ठीक है दोस्तों, तो मैं इसको कर लेता हूँ यहाँ पे इसको स्टार्ट। ठीक है, और अब इसका साउंड देखो आप कितना मतलब कि सुंदर साउंड है। ठीक है, जैसे कि कोई मतलब कि आराम से जो मतलब कि इलेक्ट्रॉनिक कार चल रही हो, ऐसा साउंड ये गाड़ी है जो निकाल के देती है।